Can you see my screen? Yes. Okay. Yes, ma'am. A very warm welcome to all the participants and officials here today. I'm really delighted to connect with all the gymnasts here, the little kids also here, and their parents, and our all old Indian gymnasts, and all the officials. And I'm really thankful to the program director, Mr. Nirbhay sir, and Mr. Pachania sir, Mr. Mangla, and other experts like Rohit and Sandhya Kaul. So I'm really thankful to all the officials for inviting me today to speak over the topic, which is horse injuries and prevention in gymnastics. So let's start. So gymnastic, the word gymnastic came from the Greek word, which is gymnos, means the naked, but it is generally means to be trained and exercise. It is a sports of grace. So a gymnast, as they are very skilled, so with the skill, they need to be very graceful to show their game, to play the sport. So before we start about the gymnastics, I would like to speak about very common basics, which is a principle of individuality, because benefits of physical activity vary from person to person. Every person is different. They have different characteristics like hereditary, age, gender, ethnicity, their lifestyle, their community, their current fitness and health status, and there are many factors. So before we play any sports, we need to be specific. We need to know that which sports we are going to play. So to improve in that sports, you need to be very, very specific. Like if swimming, what it does, it will just develop your aerobic endurance, but not muscular endurance for running. And similarly, running laps, if there is some athlete, then what will happen to his body? It will help him to develop his overall conditioning, but will not develop your skill at the throwing, or he will not become a good cricketer as he is preparing for athleticism, right? So it will build up more power and muscular endurance in the athlete. So as the gymnast we talk about, they need to condition overall joints and all the muscles. They need to be powerful and graceful. They first learn to perfect a skill and then work on making their bodies look elegant while performing it. So in gymnast, the upper body is act as a weight bearing, where they uses both their arms, legs, putting them risk for the injury to almost any joint in the body. So some gymnastics injuries are like bruises, scrapes are unavoidable. So what are the prerequisites? What are the prerequisites of gymnast? So, gymnastic is a sport that includes rigorous physical activities. And these sports require a lot of balance, strength, flexibility, power, endurance, coordination, agility. So, these movements involved in gymnastics contribute to the development of arms, legs, shoulders, back, chest, and abdominal muscle group. So, as you start the gymnastic from the early childhood, more your body will be flexible, more balance control will come, because the motor skill, what is motor skill? Motor skill is the activity which is done by the group of muscles. So motor skills can be developed at the early childhood, which really enables your child to grasp these skills very fast. Suppose your child is 6 years and age. So his capability to learn the skill will be faster, though he will not be doing it in a proper way, but we have to engage the child in a fun mode. Moreover, the drills of the stretchings, fun movements, dancing movements, so that he will understand the skill, and gradually he will adapt his body. Slowly his arms, shoulders, back will be
undergoing slowly adaptations and the kind of coordination and balance that you can see him in the at the age of 10 years. So there is a difference. If I enter my child at the age of 10 years, डॉक्टर वंदना प्लीज सॉरी फॉर डिस्टर्ब प्लीज आप हिंदी में करोगे तो दैट इज अच्छा अच्छा ओके ओके सर. सो मेरा कहने का मतलब ये है कि हम जितनी जल्दी अपने बच्चों को स्पोर्ट्स में एंगेज करते हैं उतनी ही जल्दी हमारे बच्चे इस एक्टिविटी को सीख पाते हैं, क्योंकि जो हमारी ग्रास रूट लेवल से काम होता है, जो ग्रास रूट लेवल से हम इस चीज को काम करते हैं, वो ही इतनी जल्दी कैपेबिलिटी हमारा बच्चा सीखता है. जैसे कि टूथब्रश ले लीजिए, क्या हम आज तक टूथब्रश करना भूले? नहीं भूले. व्हाई? बिकॉज इट इज अ ग्रास फ्रॉम ग्रास रूट लेवल मोटर स्किल है ये. एक ये हम भूल नहीं सकते क्योंकि हमने बचपन में सीखा था. साइकिलिंग करना हम नहीं भूले, लेकिन हम ड्राइविंग अब बड़े होके सीख रहे हैं, बड़े होकर सीख रहे हैं, राइट? तो हमें उसमें चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं, हमें बहुत टाइम लगता है उस चीज को सीखने में. सो जो हम अर्ली चाइल्डहुड से अपने गेम और अपने स्पोर्ट्स को डेवलप करते हैं, उतनी ही जल्दी हम अपने स्किल्स को एक्वायर कर सकते हैं, अपनी बॉडी को अडेप्ट कर सकते हैं. और जिम्नास्टिक एक ऐसा स्पोर्ट्स है जिसमें आपको टाइम नहीं लगेगा अगर आप इसको अर्ली एजेस से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि देयर इज ऑलवेज अ लॉन्ग टर्म एथलीट डेवलपमेंट. यू कैन से जो एक्टिव स्टार्ट है वो स्टार्ट हो जाती है 0 to 6 इयर्स तक बच्चों की, जिसमें बच्चों के मोटर स्किल्स, लोकोमोटर स्किल्स बहुत एक्टिव होते हैं, बच्चे की कैपेबिलिटी जो होती है, रिफ्लेक्सेस बहुत अच्छे होते हैं. तो आप बच्चे को सिखा सकते हैं फंडामेंटल्स, आप बच्चे को सिखा सकते हैं एट द एज ऑफ 6 to 9 ईयर्स कि इसके रूल्स क्या है, बेसिक्स क्या है, स्पोर्ट्स की रिक्वायरमेंट क्या है. लेकिन हमेशा हमें ये याद रखना चाहिए, जैसे कि हम अपने बच्चे को जिमनास्टिक करा रहे हैं तो इसमें फ्लेक्सिबिलिटी भी होगी बच्चे की, स्ट्रेचिंग होगी, स्टेमिना भी इम्प्रूव होगा, लेकिन कुछ और रिक्रिएशनल एक्टिविटीज भी हमें बच्चों को करानी चाहिए. जैसे कि आप अपने बच्चे को टेबल टेनिस में एंगेज कर सकते हैं. इससे क्या होगा उसका, बिकॉज देयर इज अ हैंड एंड आई कोऑर्डिनेशन इन दिस मूवमेंट. टॉपस्पिन जो बच्चे करते हैं, टैप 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 करते हैं, तो उससे क्या होगा उनका आई मूवमेंट जब होगा, ब्रेन से कोऑर्डिनेट होगा, तो बच्चे का रिफ्लेक्सेस इंप्रूव होंगे, तो वो स्किल को जल्दी लर्न करेंगे. स्विमिंग सिखा सकते हैं बच्चे को, उससे उसका एंड्योरेंस डेवलप होगा. तो हमेशा आपको कंबाइंड स्पोर्ट्स की तरफ जाना चाहिए टू लर्न वन स्पोर्ट्स इन स्पेसिफिक. नाउ द एज ऑफ लर्निंग टू ट्रेन, जहां पे आप बच्चे को ट्रेन करते हैं, दैट इज द एज ऑफ 10 to 12 ईयर्स. देन 13 to 16 जो आपने ट्रेन किया अपने बच्चे को, उसी को बार बार रिपीट करना. फिर 17 to 23 में उसको कॉम्पिटिशन लेवल्स पे लेके जाना. एंड दिस इज हाउ योर चाइल्ड ग्रेजुअली ग्रोज अप, अडेप्ट द बॉडी एंड लर्न्स द स्किल, एंड ही इज कैपेबल ऑफ प्रेजेंटिंग इन अ बेटर वे. सो दिस इज अ लॉन्ग टर्म एथलीट डेवलपमेंट विच हेल्प्स द यूथ स्पोर्ट्स फिटनेस एंड फिजिकल एक्टिविटी. सो दीज आर द एलिमेंट्स ऑफ एथलीट डेवलपमेंट मॉडल which even the Khelo India is working, that how from where we can make our child to grow from grassroots level to the peak performance. So, आज हम उसी की बात कर रहे हैं कि grassroots level से training का क्या फायदा होता है, बच्चों को पहले से engage करने में sports के क्या फायदे हैं, और किस तरीके से हम उनकी body की conditioning करा सकते हैं. So, basically there are 7 types of gymnastics, like men and men artistic, rhythmic, trampoline, tumbling, acrobatic, aerobic, gymnastic and group gymnastic, which you all are aware of. So it depend करता है कि आपका बच्चा artistic या rhythmic जो भी gymnastic करना चाहता है, but उसके जो कुछ rules हैं. हमें जब भी हम gymnastic अपने बच्चों को कराते हैं, उसमें safety gears होने बहुत ज़्यादा important है. What gear is needed depends on the event, like uneven bars, floor routine, balance beam, etc. तो इसमें wrist straps, guards and grips. Like male gymnast uses these on still rings, high bar, parallel bars, and female gymnast wear them on the uneven bar. So they improve a gymnast hold. Is apparatus ke through kya hota hai, gymnast ki jo holding hai, that is getting stronger. And gymnasts, especially beginners, should use these grips, tapes, or gauze to protect their hands from blistering and tearing. So it is very important to use these protective tools, and coaches always emphasized to use these tools. Footwear, shoes for doing the vault usually have a reinforced toe, so it helps to absorb the pressure of landing. Agar aap right shoes vault pe pehante hai to wo jo aapka
force, it acts as a shock absorber. So you need to wear it to handle the pressure of landing. So some gymnasts wear gymnastic shoes with rubber soles to protect against slipping while on the balance beam. So this is also you can do. Plus sporting belts. Sporting belts क्या करती है? It gives you a hook into the cables और वो ceiling के साथ attach होती है and they also help support the gymnast, which you can see in this picture in the still ring. What is Ashish Kumar, very renowned gymnast who is doing this ring. So this is how these supportive items we need to know. So what are the common gymnastic injuries? The common gymnastic injuries are wrist tears, fingers and hand injuries, cartilage damage, ACL, which is knee injury. Knee and low backs are also very much affected in gymnast. Spinal fractures, Achilles tendon. Achilles tendon, it is an injury jo aapke kahan pe hoti hai? Ankles mein hoti hai. Sprains, shoulder instability, Pulley's fracture, again, your forearms like fracture, burners and stingers, जिसमें बहुत severe head injuries होने के chances होते हैं जो अभी हम discuss करेंगे. तो हम हमेशा what we tell our gymnast, how to fall. We always teach them how to fall and land safely to decrease the risk of damage to the spine, head, neck or wrist. So when a child falls or when a gymnast falls, they result only in the bruises. Bruises and scrapes like cuts all. So which are not generally serious. But we need to tell them कि आप कैसे land करोगे, कैसे jump करोगे, कैसे fall करोगे, ताकि आपके जो injury का risk है वो कम हो. अगर आप land करोगे in some awkward position, that will lead to injury risk factor. If you miss your foot on the beam or you miss your grip on the bars, that will also lead to injuries. And feeling pain after practicing a skill over and over. Head injuries from a fall can range from mild to severe. Agar aap bar bar fall karte hain on your head on or over your shoulder, so that leads to some severe injuries which you need to take care of. So jo basic causes hain gymnastic injuries ke, wo kya hain? Like there can be some insufficient flexibility. अगर आपकी body flexible नहीं है तो आपको gymnast करने में problem भी होगी plus injuries भी होगी. इसलिए early childhood में आप जितनी जल्दी अपने बच्चे को engage करते हैं gymnastic sports में, even आप कोई दूसरा भी sports अगर उसको कराना चाहते हैं, लेकिन at from the early childhood if you engage your child in gymnastic, it's a wonderful sports from where आपका जो बच्चा है वो फ्लेक्सिबिलिटी, एंड्योरेंस, कोर स्टेबिलिटी सब चीजों में इंप्रूव करेगा. सो इट्स अ एक्सीलेंट स्पोर्ट टू स्टार्ट द करियर ऑफ स्पोर्ट्स फॉर एनी पर्सन, राइट? प्लस और क्या हो सकता है? अगर आपकी जो स्ट्रेंथ है वो कम है आर्म्स में, लेग्स में, कोर, कोर मींस बैक में, पुअर बैलेंस है आपका. बैलेंस हमेशा इट कम्स विद द प्रैक्टिस. यू हैव टू प्रैक्टिस आउट सम बैलेंस एक्सरसाइजेस व्हिच वी विल डिस्कस हाउ. इम्बैलेंसेस, अगर आपकी स्ट्रेंथ और फ्लेक्सिबिलिटी में इम्बैलेंस है, एक तरफ स्ट्रॉन्ग है दूसरी तरफ नहीं है, तो ये एक तरीके का इम्बैलेंस है जो इस तरीके की आप देख सकते हैं, इस तरीके की मूवमेंट्स, रिदमिक मूवमेंट्स को करने में आपको बहुत बैलेंस चाहिए, बहुत ही कोऑर्डिनेशन चाहिए. इट इज अ स्किल रिक्वायर्ड. सो यू नीड टू नो अबाउट ऑल दीज पैरामीटर्स. सो यू कैन सी दिस, दिस इज सो डेंजरस मूव यू कैन सी ऑफ आशीष, ही इज डूइंग. And intrinsic abnormalities matter करती है आपके overuse injury में. Intrinsic abnormality यानी आपकी अंदर की abnormalities क्या है, muscle imbalances क्या है, कौन सा joint है जो जिसकी stability कम है. Extrinsic है बाहर के equipment apparatus, sports imposed deficiencies, they are also very important. So जो intrinsic abnormalities है उसका क्या मतलब है? Like there is some malalignment of your body parts. Maybe your posture is not correct, right? It can be your feet posture, your spine posture. Instability of joints, your joints are not stable. आपकी जो muscle strength है उसमें imbalance है. Suppose आप deltoid muscle, जो आगे का biceps है, उसकी strengthening करते हो, लेकिन जो triceps है उसकी नहीं करते हो. Similarly, आप अपने quadriceps की strengthening करते हो, लेकिन hamstring की नहीं करते. Plus weakness of muscles.
if your muscles are really weak to take the load of this gymnastic drills and skills, which is a very demanding sports. And intrinsic abnormalities क्या हो सकती है आपकी foot morphology. Suppose आपका flat feet है. अच्छा, ये बहुत important है कि आप अपने बच्चे के feet जरूर check करें. क्या उसका feet flat तो नहीं है या cavus तो नहीं है. Cavus मतलब कि एक तरफ का पैर का झुकाव होना. ये straight है आपका feet, ये straight है, कहीं वो अंदर की तरफ है या बाहर की तरफ है. तो ये आपको अपना foot examination एक parent खुद कर सकता है. और अगर उसको लगता है कि मेरे बच्चे के पैर में आर्च, जो आर्च जिसे हम कहते हैं नॉर्मल आर्च में कुछ प्रॉब्लम है, तो दे कैन कम टू मी, दे कैन ऑलवेज आस्क मी, आई विल एक्सप्लेन कि आप उसको किस तरीके से ठीक कर सकते हैं. क्योंकि अगर आप अपने बच्चे का फुट मॉर्फोलॉजी पोस्चर पे काम करते हैं तो आप अपने बच्चे की लैंडिंग एक्टिविटीज, वेरियस एक्टिविटीज यू कैन इम्प्रूव. सो यू नीड टू टेक केयर ऑफ दिस. सो बाहर की abnormalities, extrinsic, क्या क्या हो सकते हैं, ट्रेनिंग एरर्स हो सकते हैं, कोई इक्विपमेंट है जो मिसमैच हो जाता है या फेलियर हो सकता है, टेक्निकल एरर्स हो सकते हैं, एनवायरमेंटल फैक्टर्स. सो दीज आर द एक्सट्रिंसिक abnormalities विच द टेक्निकल ऑफिशियल्स ऑलवेज टेक केयर ऑफ बिफोर यू स्टार्ट एनी स्पोर्ट. सो वॉट आर द मसल ओवर यूज इंजरी. जब हम रिपीटेडली किसी चीज को करते हैं तो हमारी मसल्स पे रोज एक तरीके की लोडिंग होती है, तो वो कैसे हो सकता है, मसल स्ट्रेन्स हो सकते हैं. उससे क्या होगा, क्यों होता है वो, आपने ओवर ट्रेनिंग की है, वीकनेस है, अपोजिंग मसल की टाइटनेस है, आप अपनी फ्लेक्सिबिलिटी पे काम नहीं कर सकते हो. तो अगर इससे क्या होगा, आपकी मसल ओवरलोडेड होगी. ओवरलोड होने से क्या होगा, आपकी मसल में छोटे छोटे माइक्रो टीयर्स डेवलप होंगे जिन्हें ट्रिगर पॉइंट कहते हैं, एडहेशंस होंगी मसल, वो ट्रिगर पॉइंट्स क्या, बैंड ऑफ फाइब्रस टिश्यू बना देते हैं जिससे आपकी मसल में टाइटनेस आएगी. उस मसल टाइटनेस की वजह से क्या होगा, आपकी रेंज ऑफ मोशन अफेक्ट होगी. रेंज ऑफ मोशन अफेक्ट होगी तो उससे क्या होगा, इनफ्लेक्सिबिलिटी बढ़ेगी, मसल स्ट्रेंथ इम्बेलेंस होगा, और उसको आपको बायोमैकेनिकल एरर्स देगा और उससे आपकी मसल ओवरलोड होगी. तो इस ओवरलोड से बचने के लिए आपको प्रॉपर रिकवरी मेथड्स अपनाने चाहिए, आपको वो हम डिस्कस करेंगे कैसे. बाकी क्या क्या इंजरीज हो सकती है, बोन्स में हो सकती है, मसल्स, कार्टिलेज, जॉइंट कैप्सूल्स, लिगामेंट, नर्व्स, दे ऑल आर इन्वॉल्व्ड इन योर ओवरयूज इंजरीज. लाइक नी, नी में क्या होगा, अगर आपको एंटीरियर नी में पेन होता है, सपोज जो आपका नी जॉइंट है उसके आगे का जो पटेला होता है, अगर उसमें पेन है तो उसको पटेलो फिमोरल सिंड्रोम कहते हैं. वो क्यों होता है, आप बार बार लैंडिंग करते हैं, इम्पैक्ट आपके ग्राउंड रिएक्शन फोर्सेस आपके नी जॉइंट में जाता है. अगर आपकी हैमस्ट्रिंग, हैमस्ट्रिंग क्या होती है, बैक ऑफ द थाई, और क्वाड्रिसेप्स होती है एंटीरियर थाई. ओके, सो क्वाड्रिसेप्स एंड हैमस्ट्रिंग की अगर फ्लेक्सिबिलिटी अच्छी नहीं है, आपकी क्वाड्रिसेप्स मसल जो एंटीरियर थाई मसल होती है अगर वो वीक है, या फिर जो आपका पैर है वो हाइपरप्रोनेशन, हाइपरप्रोनेशन का मतलब मेरा ये है, ये मेरा पैर है तो ये ऐसे है, ऊपर की तरफ उठा हुआ है, और बीच का इसका एरर ऐसे है, यानी कि झुका जो है अंदर की तरफ है, तो नी का अलाइनमेंट है वो ऑटोमेटिकली टेढ़ा हो गया. ऑटोमेटिकली जो आपकी ग्रेविटी है वो लाइन ऑफ L2 पे जो जाती है हमारी ग्रेविटी ऑफ लाइन, वो प्रॉपर नहीं जा रही, बायोमैकेनिकल एरर आ गया. तो उससे क्या होगा, आपके पैरों में दर्द रहेगा, आपके घुटने में हमेशा एंटीरियर जॉइंट लाइन पे पेन रहेगा. और क्या रीजन हो सकता है, ओवर ट्रेनिंग हो सकता है. सो दीज आर द इंटीरियर लिगामेंट्स जो आप देख सकते हैं, जो जिमनास्ट को बहुत इंजरीज होती हैं, जैसे मेनिस्कस टियर हो जाते हैं, लिगामेंट टियर हो जाते हैं. लिगामेंट टियर कैसे होगा, लैंडिंग से होगा, इम्प्रॉपर बैलेंस की वजह से होगा, सडन क्विक ट्विस्टिंग मूवमेंट से भी लिगामेंट होता है. आप देख सकते हो जैसे कि जब आप जंप करते हो तो आपकी जो मसल है, क्वाड्रिसेप मसल है, वो क्या करती है, कॉन्ट्रैक्ट करती है टू एक्सटेंड द लेग. तो आपने जब जंप किया तो ये जो आपका पटेला है, यू कैन सी This is a patella kneecap, जिसे हम knee cap कहते हैं. ये knee cap पे impact आते हैं, ये आपका एक tendon से join करता है tibia से, और ये आपकी shin bone है. तो shin bone fracture होने के भी बहुत ज्यादा chances होते हैं अगर आपकी body जो है वो nutrient deficient है, proper conditioning नहीं है. तो you can see this movement which is very common in the landing jumps of gymnast. So ACL इंजरी होने के चांसेस सबसे ज्यादा हो जाते हैं इस तरीके के केसेस में, और इस तरीके के मूवमेंट्स करने में. नर्व इंजरी क्या होती है, एक नर्व होती है टार्सल टनल सिंड्रोम हम उसे कहते हैं. इसमें क्या होता है कि आपकी ओवर ट्रेनिंग की वजह से होता है, और एक नर्व होती है जो लेटरल साइड पे जाती है और पैर के अंदर अंदर से टिबिया की तरफ जाती है. उसमें क्या होता है, कंप्रेशन आ जाता है जब बार बार आप लैंडिंग करते हैं,
तो जो आपकी नर्व है वो कंप्रेस होती जाती है. उस कंप्रेशन को रोकने के लिए आपको अपने फीट का स्ट्रक्चर ध्यान रखने की जरूरत है, आपको अपने लैंडिंग पैटर्न की जरूरत है, ताकि आपकी वो जो टार्सल टनल सिंड्रोम जिसे मैं बता रही हूँ, जो नर्व है उसकी इंजरी ना हो, उसका बचाव करें. प्लस प्लांटर फेशियाटिस, प्लांटर फेशियाटिस एक ऐसी इंजरी है जो आपकी काफ मसल अगर टाइट है तो उससे क्या होगा, फ्लेक्सिबिलिटी आपकी पैर की कम होगी. और एक टेंडन होता है जो हमारे हील बोन से अटैच होके पैर के अंदर की तरफ जाता है, ये फेशिया होता है. इसमें क्या होता है, स्वेलिंग हो जाती है. बहुत ही कॉमन इंजरी है ये. आप सुबह उठेंगे आपको क्या लगेगा कि मेरे पैरों में स्टिफनेस है, मॉर्निंग स्टिफनेस है. मैं थोड़ी देर उठता हूँ तो स्टिफनेस लगती है, लेकिन जब मैं चलने लगता हूँ तो वो स्टिफनेस चली जाती है, पेन धीरे धीरे कम हो जाता है. तो अगर ये साइन है तो इसका मतलब है कि बच्चे को या आप जिमनास्ट को प्लांटर फेशियाटिस है. तो इस टिश्यू को रिलीज करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको अपनी काफ मसल्स को स्ट्रेच करना पड़ेगा. जिमनास्ट को अपने स्ट्रेचिंग पे बहुत ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है. अपनी बॉडी में से आप जितने माइक्रो टीयर्स को रिमूव कर सकते हैं, जितनी फ्लेक्सिबिलिटी ऐड कर सकते हैं, उतनी ही आप अपनी मसल्स और टिश्यू को डेली के ओवरलोड से बचा सकते हैं और अपना परफॉर्मेंस एनहांस कर सकते हैं. यही एचिलिस टेंडन, ये एक ऐसा टेंडन है जो बहुत सारे प्लेयर्स में इंजर्ड होता है. चाहे आप बैडमिंटन, रैकेट स्पोर्ट्स ले लो, खो खो ले लो, जिमनास्टिक्स ले लो, ये बहुत जल्दी रप्चर होता है. कैसे, ये हमारी काफ मसल से लेके हील बोन पे अटैच होता है. और कोई भी आपने ट्विस्ट किया, सडन ट्विस्ट किया, सडन जर्क लिया बॉडी में, लैंडिंग की तरफ जर्क ले गया पैर, एकदम से एंकल ट्विस्ट हुआ और ये सीधा आपका रप्चर हो जाता है. प्लस एक है हिप ट्रोकेंट्रिक, ये बरसा होता है हमारे एक हिप जॉइंट में जो ओवर यूज से स्वेलिंग करता है बार बार. जैसे आप ये देख सकते हैं, दिस इज अनदर शोल्डर इंजरी. इसमें आप देख सकते हैं, दिस इज अ स्टिल रिंग व्हिच अ जिमनास्ट इज डूइंग, हाउ हिज बॉडी इज स्विंगिंग. तो अगर इसके शोल्डर और आर्म की स्ट्रेंथ कम होगी, ग्रिपिंग में कुछ प्रॉब्लम होगी, तो ही मे हैव एक्सेलरेट्स द चांसेस ऑफ इंजरी व्हिच कैन बी वेरी वेरी सीरियस. तो शोल्डर इंजरीज आप देख सकते हैं, आई हैव शोन सम वीडियो कि किस तरीके से आपकी शोल्डर की रेंज ऑफ मोशन कितना काम करती है और कितनी फ्लेक्सिबिलिटी की जरूरत होती है शोल्डर्स में हमें. ही इज आर वेल नोन राठौर सर डूइंग द ट्रेनिंग ऑफ जिमनास्ट. And he is Rohit Jaiswal who is doing this. So आप देख सकते हैं कि कितनी बार उसने quick turnings की है. Shoulders पे पूरा weight bearing is over the shoulder. The whole weight bearing is now your upper body, as I told you. तो कितना ज्यादा उसने अपना weight पूरा हाथों पे डाला हुआ है, shoulders को rotate कर रहा है बार बार. कितनी ज्यादा फ्लेक्सिबिलिटी और कंडीशनिंग की जरूरत है इस मूव को करने के लिए ऑन द बार. सो इट इज अ वेरी वेरी मच कोऑर्डिनेटेड स्किल्ड मूव्स व्हिच यू कैन सी ऑन द स्क्रीन. सो ये सब करने के लिए बहुत ज्यादा प्रैक्टिस की जरूरत होती है. और आप ये देखिए लैंडिंग. सो दिस वॉज अ वंडरफुल वीडियो व्हिच यू कैन सी एंड दिस इज सो ब्यूटिफुल मूवमेंट. सो इससे क्या होगा, ये जो बार बार रिपीटेड मूवमेंट हुई है शोल्डर में, इससे क्या होगा, आपका रोटेटर कफ, जो एक रोटेटर कफ क्या होता है, इसमें चार मसल्स इन्वॉल्व होती हैं, उसमें कहीं पे भी अगर आपकी वीकनेस है, डेल्टॉइड मसल का वीकनेस आ गया, इम्प्रॉपर आर्म मूवमेंट हो गई, आपका एक्रोमियन हुक्ड हो गया, तो इसमें क्या होगा कि आपको इंजरीज होने के बहुत चांसेस है. मसल में हो सकती है, टेंडन में हो सकती है, बर्स इंजरी हो सकती है. नाउ अनदर इंजरी इज एल्बो इंजरी. सो यू कैन सी दिस एल्बो, the moment what she is doing, you can see shoulder ka angle kya hai, elbow ka and forearm. So shoulder, elbow and forearm at three different angles her shoulder is like this. So agar is moment mein kahin pe bhi bacche se proper moves nahi ho pati hai, imbalance ho jata hai, to wo kya hota hai, they fall down and seedha impact kahan pada, shoulder pe. शोल्डर पे इसमें बहुत ही सीवियर डिसलोकेशन हो सकती है और रिपीटेडली ऐसे फॉल से आपको शोल्डर इंपिंचमेंट के केसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं. सो यू नीड टू बी वेरी केयरफुल व्हाइल डूइंग दीज मूव्स. सो हमने ये देखा कि जो कॉमन एक्यूट इंजरीज होती है जिमनास्टिक में, कंट्यूजन हो सकती है. कंट्यूजन से क्या होता है, जैसे आपको बार लग गया, वॉल्ट लग गया, आप गिर गए कहीं पे, आपको
कंट्यूशन होते हैं जिसमें डायरेक्ट इम्पैक्ट होता है आपकी मसल में, ब्रूजिंग हो जाता है, ब्लूइश कलरेशन, डिसकलरेशन ऑफ द स्किन होता है, उसमें आपको इमिजिएटली आई सकना चाहिए. रोटेटर कफ स्प्रेन, ये जो मैंने शोल्डर का बताया, एंकल स्प्रेन विच इज वेरी कॉमन, आपका एंकल कभी ट्विस्ट इन अंदर की तरफ भी हो सकता है, बाहर की भी तरफ हो सकता है, रोटेशन में हो सकता है. मीडियल मेनिस्कस इंजरी, ये एक नी की इंजरी है. इस नी की इंजरी को प्रिवेंट करने के लिए आपको अपनी बॉडी को कंडीशन रखना पड़ेगा, बहुत सारी एक्सरसाइजेस हैं. ये बैक स्ट्रेन है, देखिए एक ये वीडियो जिसमें एक जिमनास्ट को बैक स्ट्रेन भी बहुत आता है, देखिए ऑन द फ्लोर एक्सरसाइजेस. So this was wonderful video. You can see how he is doing, and landing was very good. Now he'll do on the opposite side. So another move he will do. Now you see over the shoulders, he is moving his rotations. So much of weight he is putting over the shoulder and splits. So this is how a gymnast do various movements, and you can see how much coordinated balance movement he is doing. So much conditioning of your joint, it requires a great coordination, a great balance you need to have. So this is what all about gymnast. So all gymnasts are very excited when we do some skill over the floor. So these are my recorded videos of Indian gymnast, and all Indian team gymnast, very renowned gymnast. So you can see the back strain, how it comes. The gymnast has done some floor exercises. He has done some rotations, various moves, put it some force over the shoulders. The gravity force is coming. So all the upper back muscles are moving. And it leads to stress and strain if your core is not strengthened. You know, core is very important component of your body because it gives you powerful movements. It improves your balance. It improves your coordination. So one needs to work on their core. So at the acute stages, how you can control your injuries? अगर आपको injuries अगर immediate होती है तो आप क्या कर सकते हैं? सबसे पहले तो आपको protect करना है. जो मैंने पहले बताया कि आपको rings, walled grips, shoe wear, इन सब का ध्यान रखना, belts का बहुत ध्यान रखना है, protect करना है अपने आप को. अगर injury होती है तो you have to see कि अगर कोई dislocation है या कुछ ज़्यादा serious injury, you need to take rest. You don't have to overload your body. अगर है pain तो उसमें भी अगर हम करते रहेंगे तो it leads to serious injuries. Icing करनी है, ice का बहुत बड़ा role है जो आपको within 24 hours करनी चाहिए. You should seek medical advice. Compression करना चाहिए. अगर आपको swelling है तो you should use the compression move while applying some crepe bandage or other modes. Elevation, suppose अगर आपके पैर में swelling हो गई है तो आप क्या करेंगे? अपने पैर को pillow के ऊपर अपने पैर को रखेंगे, उसको थोड़ा elevated mode पे लेके जाएंगे ताकि जो blood flow है वो ज्यादा हो सके और आपकी injury जल्दी ठीक हो सके. Plus medications, some anti-inflammatory which are dope free you must take, and modalities like physiotherapist का बहुत बड़ा role है जो आपको electric stimulation, rehabilitation through जल्दी हम ठीक करने में help करते हैं. So we conclude that sports injury is very very important, isn't it? अगर हम जब हम इतनी serious trainings करते हैं, जब हम इतने सारे skill learn करते हैं, तो हमारे पास एक medical backup होना बहुत जरूरी है. एक sports injury prevention का एक platform होना बहुत जरूरी है जिसमें हम अपने बहुत सारे muscles groups को strengthen, proper balancing, इन सब पे काम कर सके, अपने reflexes को ठीक कर सके. So, क्या कंपोनेंट्स हैं हमारे फिटनेस के जिमनास्टिक को लेके? हमें क्या क्या चाहिए? हमें एरोबिक भी चाहिए, एनोरोबिक ट्रेनिंग भी चाहिए, मस्कुलर स्ट्रेंथ, स्पीड, एजिलिटी, मस्कुलर एंड्योरेंस, फ्लेक्सिबिलिटी, बैलेंस एंड कोऑर्डिनेशन, एंड ऑफ कोर्स बॉडी कंपोजिशन. बॉडी कंपोजिशन बहुत महत्व रखती है. आपका बॉडी में प्रोटीन्स, फैट्स, कार्ब्स, इन सब का रेशियो, वेट टू हाइट रेशियो होना जरूरी है. मोस्टली जिमनास्ट शॉर्ट हाइटेड होते हैं बिकॉज दे मेक यूज ऑफ देयर बॉडी. Mechanically they make use because they are short, so they are able to do their moves easily. So this is a demand of sports and gymnastics. So body composition plays very important role in your sports. So injury prevention ab hum karte hain ki hum kaise karenge.
सो प्री गेम वर्कआउट पोस्ट गेम वर्कआउट वार्म अप प्लेज वेरी इंपॉर्टेंट रोल. जब आप अपनी कोई ट्रेनिंग स्टार्ट करते हैं तो उसमें वार्म अप का बहुत बहुत बड़ा रोल होता है, क्योंकि वार्म अप क्या करता है, दो तरीके से आपकी हेल्प करता है. इट इम्प्रूव द फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्स टू एक्सरसाइज. सेकेंड, इट्स इम्प्रूव द साइकोलॉजिकल फोकस ऑल्सो. अगर आपकी बॉडी अच्छे से वार्म अप है तो अच्छा ब्लड फ्लो होगा आपकी बॉडी के लिए. स्ट्रेचिंग प्रॉपर आप करते हैं तो आपकी फ्लेक्सिबिलिटी, रेंज ऑफ मोशन इम्प्रूव होती है. रिकवरी और कूल डाउन अच्छे से करते हैं तो आपकी बॉडी नेक्स्ट डे के लिए प्रिपेयर होती है. तो वार्म अप के लिए आपको तीन चीजों पर बहुत इंपॉर्टेंट ध्यान देना है, जो है टिश्यू डेंसिटी, टिश्यू लेंथ एंड न्यूरोमस्कुलर. टिश्यू डेंसिटी का मेरा मतलब है जैसे आपकी बॉडी में जो छोटे छोटे माइक्रो ट्यूमर्स, ट्रिगर पॉइंट थेरेपी जो हम करते हैं, छोटे छोटे एडहेशंस डेवलप हो जाते हैं, नॉट्स डेवलप हो जाते हैं डेड सेल्स की तरह, उनको रिलीज करना बहुत इंपॉर्टेंट है. आप एक फॉर्म रोलर रख सकते हैं अपने पास, कोई भी उसको रख सकता है, जैसे आप अपने हैमस्ट्रिंग्स को फॉर्म रोलिंग शोल्डर कर सकते हैं, थोरैसिक स्पाइन अपर बैक की कर सकते हैं विद द यूज ऑफ फॉर्म रोलिंग एक्सरसाइजेस. इससे क्या होगा, आपकी टिश्यू जो डेंसिटी है वो फ्लेक्सिबल होगी. टिश्यू लेंथ, फ्लेक्सिबिलिटी के लिए आप क्या करेंगे, स्टैटिक एंड डायनेमिक स्ट्रेचेस करेंगे. न्यूरोमस्कुलर के लिए क्या करेंगे, पीएनएफ स्ट्रेचिंग करेंगे. पीएनएफ स्ट्रेचिंग क्या होती है, प्रोप्रियोसेप्टिव न्यूरोमस्कुलर फैसिलिटेशन, जो आप वीक में 3 times या 2 times कर सकते हैं. इसमें क्या होता है, मोबिलिटी ड्रिल्स आपको करनी होती है, वेरियस मोबिलिटी ड्रिल्स, बैलेंस एंड कोऑर्डिनेशन एक्सरसाइजेस करनी होती है. इससे क्या होगा, पीएनएफ स्ट्रेचिंग से आपकी स्पीड इंप्रूव होती है, एंड्योरेंस इंप्रूव होती है. एजिलिटी का बहुत बड़ा रोल है पीएनएफ स्ट्रेचिंग में, लेकिन आफ्टर ट्रेनिंग करनी है, नॉट बिफोर दैट. बिफोर इन अ पार्ट ऑफ वार्म अप यू जस्ट नीड टू डू सम डायनेमिक स्ट्रेचेस. डायनेमिक स्ट्रेचेस कैसे करते हैं, विच यू वर्क ऑन योर फुल रेंज ऑफ मोशन. यू मूव योर लिम्स हेवेयर इन द एयर एंड यू डू सम एक्टिविटी ड्रिल्स. तो इससे क्या होता है, आपकी बॉडी जो मसल्स है वो प्रिपेयर होती है ट्रेनिंग के लिए, राइट. सो हमें एक्टिविटी स्पेसिफिक वार्म अप, जैसे कि ये जिमनास्ट है तो बहुत ही एक्टिविटी स्पेसिफिक वार्म अप करते हैं, जिससे आपका मेंटल फोकस भी इम्प्रूव होता है. सो डायनेमिक स्ट्रेचेस, न्यूरोमस्कुलर एक्टिवेशन, व्हाट इट हैपेंस, इट हेल्प्स इन रिड्यूसिंग द इंजरी रिस्क एंड इम्प्रूव द मस्कुलर टिश्यू डेंसिटी. व्हाट इट डज, आपके जो जितने भी डीप स्टेबलाइजर्स हैं बॉडी के अंदर, कोर मसल्स है, प्रोप्रियोसेप्टर्स है, इन सबको क्या करते हैं, वो परफॉर्म करते हैं, आपकी इंप्रूवमेंट जो परफॉर्मेंस है उसको इम्प्रूव करते हैं थ्रू मोर एफिशिएंट एंड पावरफुल मूवमेंट्स. सो क्या क्या मूव्स आप कर सकते हैं, डायनेमिक स्ट्रेचेस में आप मूविंग जॉग्स टू गेट टू द ब्लड फ्लोइंग, बट किकर्स, फॉरवर्ड लंजेस, ट्विस्टिंग मूवमेंट्स, ऑल्टरनेट रिवर्स लंजेस, जंपिंग जैक्स, इंच वर्म, हाई नीज, पुशअप वेरिएशंस. These are some part of dynamic stretching. इससे भी ज्यादा एक gymnast को करना पड़ता है, आपके shoulder moves करने पड़ते हैं with full range of motions. Various activities are included in the dynamic stretching. Gymnast stretching को सबसे ज्यादा importance है. बहुत time तक हमें at least 30 to 40 minutes का stretching coaches कराते हैं, so that full their body should get warm up and they should prepare for the next session. So these are the specific stretches of your neck. नेक की रोटेशंस हैं, इसमें आपकी ट्राइसेप स्ट्रेचेस हैं, शोल्डर रोटेटर स्ट्रेचेस हैं. आपको अपने, क्योंकि इसमें रोटेटर कफ इंजरीज बहुत ज्यादा होती हैं, एज आई टोल्ड यू, तो ये आप कैसे कर सकते हैं ये मैं आपको भी और करूंगी विद अ फ्यू मोर स्लाइड्स. बाइसेप, ट्राइसेप स्ट्रेचेस, लो बैक स्ट्रेचेस, हैमस्ट्रिंग स्ट्रेच करना, काफ मसल को स्ट्रेच करना, ये बटरफ्लाई स्ट्रेचेस करना, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रेचेस हैं जो एक जिमनास्ट को करना चाहिए बिफोर दे स्टार्ट देयर ट्रेनिंग, एंड इट इज अ पार्ट ऑफ देयर ट्रेनिंग ओनली. सो शोल्डर स्ट्रेच, एंटीरियर कैप्सूल स्ट्रेच कैसे करते हैं, यू कैन सी द अदर आई हैव शोन यू, सी दिस इज द पोमल हॉर्स, ही इज गोइंग टू, एंड यू विल सी हाउ मच शोल्डर ही इज गोइंग टू यूज. सो शोल्डर की स्ट्रेचिंग क्यों जरूरी, आई वुड लाइक टू शेयर दैट. यू सी हाउ ही इज मूविंग हिज शोल्डर, टोटल रोटेशन इज गोइंग, सो हिज रोटेटर कफ मसल्स आर मूविंग, ही इज गिविंग फुल वेट ओवर हिज रिस्ट. You can see the wrist is bearing the full weight. So आप देख सकते हैं कि wrist injury होने के कितने ज्यादा chances हो सकते हैं अगर इसने अपनी muscles को अच्छे से stretch नहीं किया होगा, पूरा muscle को strength नहीं किया. So you can see wrist सबसे ज्यादा इसका palm downward facing है. So you can see how shoulder plays important role in our gymnast. सो एंटीरियर कैप्सूल स्ट्रेच आप कैसे करेंगे, दिस इज प्रैक्टिकल.
आपको क्या करना है, कोई टेबल या काउच हो, आप बैठेंगे, अपने शोल्डर को इस तरीके से ऊपर रखेंगे। ये हमारे पेरेंट्स को लर्न करना चाहिए, जिनके छोटे बच्चे, अपने बच्चों के शोल्डर को स्ट्रेच कराने का तरीका। और इस तरीके से अपना जो दूसरा हाथ है वो आप अपने आर्म के पास रखेंगे एंड आप क्या करेंगे, अपनी बॉडी को थोड़ा सा स्ट्रेच करेंगे या आगे की तरफ, तो आपको एक बहुत ही स्पेसिफिक स्ट्रेच फील होगा अपने शोल्डर जॉइंट पे, इंटीरियर लाइन पे। तो इसीलिए इसको इंटीरियर कैप्सूल स्ट्रेच कहते हैं। इंफीरियर कैप्सूल स्ट्रेच करना बहुत इजी है, अपने हाथ को पीछे के सर के पीछे ले जाके दूसरे हाथ से खिंचाव देना। तो व्हाट यू डू, यू रेज योर आर्म ओवर एंड बिहाइंड द हेड विद द एल्बो बेंट एंड ग्रास्प द एल्बो और रिस्ट विद अदर हैंड एंड यू विल पुट अ जेंटल स्ट्रेच। सो आपको तब तक उसको थोड़ा सा स्ट्रेच करके रखना है जब तक आपको जेंटल स्ट्रेच फील नहीं होता, एंड दिस इज हाउ यू कैन डू इट ऑन द अदर साइड। सो पोस्टीरियर कैप्सूल कैसे करेंगे, ये मैंने यहाँ पे फोटो दिखाई है, यू कैन सी द पिक्चर, दिस इज वेरी इजी पोस्टीरियर कैप्सूल टाइटनेस। क्योंकि आपको अपने कैप्सूल्स पे काम करना ही पड़ेगा शोल्डर की इंस्टेबिलिटी को रोकने के लिए, बार बार उसमें पेन होने के रोकने के लिए आपको ये सब स्ट्रेचेस शोल्डर के करने बहुत जरूरी है, विच आई कैन एक्सप्लेन लेटर ऑन। सो वी कंक्लूड की वार्म अप और कूल डाउन बहुत इंपॉर्टेंट है, वार्म अप बिफोर द मेन एक्टिविटी एंड कूल डाउन आफ्टर द मेन एक्टिविटी। सो कूल डाउन हम कैसे करते हैं, जैसे रोज निर्भय सर ऑलवेज आस्क एंड मंगला सर ऑलवेज आस्क टू चेक द पल्स। व्हाई ही आस्क, बिकॉज ही वांट्स टू चेक द रिकवरी फेज ऑफ द चाइल्ड। सो हम कैसे कूल डाउन फेज करते हैं, पल्स लोअर कैसे होती है, यू कैन डू इट विद लाइट एरोबिक एक्टिविटी, जॉगिंग, फास्ट वॉक और साइड स्टेप्स यू कैन। सो व्हाट हैपन, योर जो आपकी हार्ट रेट है वो धीरे धीरे स्लो होती है, इट कम्स बैक टू नॉर्मल, कम्स टू योर रेस्टिंग लेवल। और इससे क्या होता है आपकी रिकवरी से क्या होगा, जो आप इट हेल्प्स इन रिमूविंग द लैक्टिक एसिड एंड कार्बन डाइऑक्साइड। सो जो आपकी मसल्स में फटीग है, जो थकावट है, जो टॉक्सिन्स आ जाते हैं, फ्री रेडिकल डैमेज होती है हमारी बॉडी में, रोजाना एक्सरसाइज जो हम कर रहे हैं उनको रिमूव करने के लिए कूल डाउन फेज इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। प्लस स्ट्रेचिंग, जैसे मैंने आपको बताया कि डायनेमिक स्ट्रेचिंग इंपॉर्टेंट है ड्यूरिंग द वार्म अप, तो स्टैटिक स्ट्रेचिंग वो होती है जिसमें हम अपनी मसल या जॉइंट को कुछ सेकेंड्स के लिए होल्ड करते हैं। It can be passive also. I've seen many coaches allowing their gymnasts to do the passive stretching. वो अपने बच्चों को passive stretching कराते हैं, कुछ certain level पे, कुछ range of motion पे उनको रोक के रखते हैं ताकि उनकी flexibility improve हो सके, उनकी जो range of motion है वो improve हो सके। It should be last for 30 seconds. So cool down से क्या होगा? It reduces the soreness, stiffness in your body. It stops the blood pooling. It also removes the lactic acid from your body. So heart rate I have told you it is very important, and iske stages hote hain, resting heart rate, working heart rate, recovery heart rate and maximum heart rate, which you can measure from 220 minus age. Aap maximum heart rate is tarike se apni measure kar sakte hain. So hame ye pata hai ki aerobic target zone mein exercise jo hame karni hoti hai agar hum apna fitness level improve karna chahte hain, जब हम एक पीक परफॉर्मेंस पे पहुंच जाते हैं और हमें अपना परफॉर्मेंस को एनहांस करना होता है, तो उसमें जो आपका टारगेट होना चाहिए मैक्सिमम हार्ट रेट का, इट शुड बी 60-80% ऑफ योर मैक्सिमम हार्ट रेट, राइट। एंड एरोबिक वो होता है जिसमें आप कार्डियोवैस्कुलर करते हैं, एनोरोबिक वो होता है जिसमें आप स्पीड वर्कआउट करते हैं, प्लायोमेट्रिक्स करते हैं, इन दैट केस इट कैन बी 82 मैक्सिमम हार्ट रेट, विच इम्प्रूव योर एनोरोबिक फिटनेस। सो अगर आप 60% से नीचे, मैक्सिमम हार्ट रेट से नीचे आप अपना कुछ भी सपोज ट्रेडमिल कर रहे हैं, सपोज कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस, आई मीन टू से द एरोबिक, सो देयर विल बी नो फिटनेस इंप्रूवमेंट। सो आपको क्या करना है, अपनी फिटनेस को अपग्रेड करने के लिए, जैसे कोचेस आपको एक लेवल का एक्सरसाइज कराते हैं, लेवल 1, लेवल 2, लेवल 3, इसी तरीके से आपकी जो फिटनेस है, कार्डियोवैस्कुलर, स्टेमिना, दे ऑल ऑल्सो इम्प्रूव वन बाय वन। तो इसमें आपका हार्ट रेट का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है। सो दीज आर सम अदर स्ट्रेचेस जो आप स्टैटिक स्ट्रेचेस में इन्वॉल्व कर सकते हैं, स्काई रीच, टो टचेस, नेक रोल, शोल्डर एक्सरसाइजेस, साइड रीचेस। यू कैन सी दिस होल स्लाइड एंड यू कैन लर्न व्हाट ऑल स्ट्रेचेस वी डू। दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट टू स्ट्रेच योर लो बैक एंड ग्लूट्स एंड साइड स्ट्रेचेस फॉर योर साइड core muscles, you know, obliques, this is your quadriceps stretch,
your calf muscle stretch, this stretch. This is a frog stretch, which your adductors, groin region is getting stretched, which like when you do the splits, so it really helps you if you really stretch these muscles. So now as we are talking here about the sports injuries, हम लोगों ने sports injuries के बारे में बात कर रहे हैं. तो न्यूट्रिशन एक बड़ा बहुत इम्पॉर्टेंट रोल करता है, क्योंकि इट एक्ट एज अ फ्यूल ऑफ आवर बॉडी. तो हमें अपनी बॉडी को एक प्रॉपर न्यूट्रिशन, हाइड्रेशन और रेस्ट देना बहुत ज्यादा जरूरी है टू कीप परफॉर्मिंग एंड रिस्पॉन्डिंग एट द पीक लेवल्स ऑफ द ट्रेनिंग. सो पुअर न्यूट्रिशन से क्या होगा, अगर आपका न्यूट्रिशन अच्छा नहीं है, आप अपने मील्स में अच्छा कार्ब्स, प्रोटीन्स, फैट्स नहीं लेते हैं, तो इट लीड्स टू इंजरी, फटीग, पुअर रिकवरी होगी. और डिहाइड्रेशन, अगर पानी की कमी है आपकी बॉडी में, क्योंकि जब आप कोई भी ड्रिल करते हैं, कोई भी एक्टिविटी करते हैं, तो देर इज अ वाटर लॉस थ्रू स्वेट, यूरिन, ब्रीदिंग. सो हमारे जो लीवर है उसमें ग्लाइकोजन की फॉर्म में स्टोर होता है ये कार्ब्स, और हमें स्लोली स्लोली देता रहता है जब हम अपनी एनर्जी लेवल एक्टिविटीज को करते हैं. तो हमारी बॉडी के प्रॉपर ग्लूकोज लेवल होना भी बहुत इम्पोर्टेंट होता है. न्यूट्रिशन में मैं आपको ज्यादा तो नहीं, बिकॉज माई टॉपिक इज मोर ओवर दी यू कैन से अबाउट दी इंजरी प्रिवेंशन. सो देर आर फ्यू वेरियस न्यूट्रिशन सप्लीमेंट्स लाइक विटामिन सी. यू कैन से विटामिन सी क्यों इम्पोर्टेंट होता है, बिकॉज इट इज वेरी हेल्पफुल इन मेंटेनिंग योर कार्टिलेज, हेल्दी कार्टिलेज, हेल्दी बोन्स, और इट ऑल्सो एक्ट एज अ ग्रेट एंटी ऑक्सीडेंट ऑल्सो, विच रिमूव द फ्री रेडिकल डैमेज फ्रॉम योर बॉडी. सो इट इज वेरी दिस इज वेरी इम्पोर्टेंट टू टेक. सो अनदर इज आयरन. आयरन वाई इट इज इम्पोर्टेंट, बिकॉज आयरन गिव्स द ऑक्सीजन टू आर ब्लड. सो इट इज वेरी असेंशियल फॉर आर मसल रिकवरी टू टेक द आयरन. विटामिन ए. Vitamin A is very important for the antigen and antibody reaction, which is a defense mechanism of our body, which prevents us from even the infections. So it helps us in keeping our this healthy immune system. So the next is calcium and vitamin D. We all know that calcium is very important for our healthy joint and healthy bones, and it needs vitamin D to absorb. Similarly, zinc is very important because it maintains your healthy immune system. Omega-3 fatty acid is very important because it is important for making one hormone which regulates the inflammation in our body. So, aapko omega-3 fatty acids walnuts mein milega, flax seeds mein milega, almonds mein bhi milega, jo hume apne bachcho ko khilana chahiye, jo daily hamari inflammation hoti hai body mein, uske liye ye epinephrine release karta hai ek hormone, uske regulation mein iska bahut bada role hai. तो ओमेगा 3 फैटी एसिड इज आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. तो जब हम एक रिकवरी मोड में आते हैं, तो इससे हमें पता लगता है कि इंजरी रिस्क फैक्टर्स को हमें कैसे रिकवरी मोड में लेके आना है. हम एक्टिव रिकवरी कैसे करते हैं, थ्रू स्विमिंग, वॉक, साइकिलिंग, सम अदर रिक्रिएशनल एक्टिविटीज, स्ट्रेचिंग करते हैं, मसाज थेरेपी लेते हैं, एडिक्वेट स्लीप लेते हैं. स्लीप का एक बहुत बड़ा रोल है. आपको सोना बहुत जरूरी होता है कुछ घंटे, आपकी साउंड स्लीप होनी जरूरी है ताकि आपकी बॉडी प्रिपेयर हो सके. मेंटली you should be fit enough to understand the skill and do it proper, right? Hydrotherapy is another method jo aap kar sakte hain, jo pool mein kar sakte hain, swimming pool mein. So ab hamari baat jo hui hai wo injuries ko lekar hui hai. Ab main aapko kuch aise moves batati hu, jaise aap sabhi gymnast lunges karte ho, hamstring stretch karte ho, chest stretches hain, bahut sare squats karte ho, lekin kis tarike se karna chahiye, right move is very important. You can see here, these are international players and what they are doing. You see how wrong squats they are doing. They can't do it because uska hamstring bahut tight hai. Aur ye kis tarike se kar rahi hai, apni muscles ko compensate kar rahi hai, kyunki ye baith nahi pa rahi hai, to isne kya kiya, apna weight aage ki taraf karke pairon ko adduction mein lekar aa gayi hai. Ye bhi squat nahi kar pa rahi hai. To squat hota kaise, this is the right way to do the squat, jisme aapki spine straight hai, aapka jo knee aur torso hai wo ek hi line mein hai. You can see here at this, so this is the torso, torso and knee jo ek line mein aa rahe, right? So this is the right way to do. You can see this is how they are doing the squats. So you need to do the squats in a proper posture and you need to keep spine, isme aapki jo kamar hai wo seedhi honi chahiye. Dusra hai star lunges. Forward lunges bhi karte hain. Lunges hum kyu karte hain, aapki lower limb strengthening ke liye karte hain, क्योंकि बहुत ज्यादा लैंडिंग एक्टिविटीज होती हैं आपकी. तो अगर आपका शिन स्प्लिट होने के बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं, एंकल स्प्रेन के बहुत चांसेस होते हैं, तो अगर आप लंजेस करते हैं
फॉरवर्ड रिवर्स स्टार लंजेस, तो इससे आपका क्या होता है न्यूरोमस्कुलर अडेप्टेशन होती है बॉडी में, जिससे आपको बहुत हेल्प मिलती है अपने परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करने के लिए. सो यू कैन सी हाउ शी इज डूइंग, हर स्पाइन इज स्ट्रेट, लेग इज स्ट्रेट ओवर 90 डिग्री एंगल. सो यू हैव टू लर्न हाउ टू डू द लंजेस. स्टार लंजेस क्या होता है कि आपको इस तरीके से स्टार बनाना होता है फ्लोर पे, और ऑन 3D मूवमेंट्स यू हैव टू डू. पहले आप इधर मूव करेंगे, फिर आप इधर मूव करेंगे, इधर फिर बैकवर्ड लाइक दिस. यू हैव टू मूव इट सर्कुलाइज. इससे क्या होगा कि आपका बैलेंस कंट्रोल भी इम्प्रूव होगा. दिस इज अ मॉडिफाइड वर्जन ऑफ लंजेस विच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टू इम्प्रूव योर बैलेंस एंड कोऑर्डिनेशन. You can see this video. She is doing the lunges with the weight. She is doing the forward lunges. So these are the lunges. Now hamstring. Hamstring flexibility. आपको मैंने बताया बहुत ज़्यादा important है. Back of thigh में आपकी जो muscles होती हैं, उनको आपको improve करना बहुत ज़्यादा important होता है. आपके quadriceps हैं चाहे hamstring है, दोनों में ही imbalance अगर होगा तो आपके वो performance को खराब कर सकते हैं, injury risk factor बढ़ा सकते हैं. तो hamstring stretches आप passively कर सकते हो with the help of this theraband also. ये कुछ मैंने exercise बताई है, wall ankle mobility, जिसमें आपको जो distance है वो about इतना रहेगा around say 1 feet का. और इसमें आप क्या करते हो, अपने नी को यू जस्ट यू कैन सी जहाँ पे आपका ये पटेला यहाँ पे टच हो जाए, इतना आपने गैप रखना होता है. उससे क्या होगा कि आपकी ये मसल जहाँ पे जब टच होती है तो ये मसल यहाँ पे स्ट्रेच देती है, प्लस ये आपका जो ये फीट है ये भी यहाँ पे स्ट्रेच देता है. सो दिस इज ऑल्सो वॉल एंकल मोबिलिटी हम कहते हैं. सो इससे आप एंकल मोबिलिटी की स्पेसिफिक ग्रुप ऑफ एक्सरसाइजेस कर सकते हैं. अच्छा, हम हैमस्ट्रिंग स्ट्रेच क्या करते हैं, सीधा स्ट्रेच करते हैं, बट वी कैन स्ट्रेच इट ऑन बोथ द साइड. आप अपने पैर को जब सीधा स्ट्रेच करते हैं हैमस्ट्रिंग, अगर आप इसको अंदर की तरफ रोटेट करेंगे तो आपके क्या होगा, अडक्टर्स भी स्ट्रेच हो जाएंगे, अबडक्टर्स स्ट्रेच होंगे. जब बाहर की तरफ करेंगे तो सिमिलरली आपकी जो इनसाइड मसल ऑफ थाई है वो भी स्ट्रेच होगी अपार्ट फ्रॉम हैमस्ट्रिंग. सो इसमें आप अपने अडक्टर्स को भी स्ट्रेच कर सकते हैं, बाकी जो मसल्स हैं. सो यू कैन सी दिस एक्सरसाइज, फीट को पहले उस तरफ, देन इसी फीट को आप अंदर की तरफ ले आएंगे तो आपकी तीनों तरफ स्ट्रेचेस हो सकती हैं. ये क्वाड्रिसेप्स स्ट्रेच है, जिसमें देखो आपका जो स्पाइन अलाइनमेंट है वो स्ट्रेट होना चाहिए, एंड यू शुड ट्राई टू टच विद योर हिप जॉइंट. प्लस ये हाफ नीलिंग है. हाफ नीलिंग स्ट्रेच में क्या है, देखिए स्पाइन स्ट्रेट है, आपका ये नी जॉइंट है, एंड यू योर ग्लूट्स, दीज आर योर ग्लूट्स, बैक ऑफ योर हिप मसल्स, सो दीज आर गेटिंग कॉन्ट्रैक्टेड, यू आर मूविंग फॉरवर्ड. तो इसमें क्या हो रहा है, आपकी हाफ नीलिंग हिप फ्लेक्सर स्ट्रेच हो रहा है, हिप मसल्स आर गेटिंग स्ट्रेच. So these are very specific stretches which I'm telling you, which you should practice in your daily routine, you know, and it will really help you a lot. ये हमारा chest pectoral region आप देख रहे हैं stretch, आप wall के through, यहाँ पे एक wall का अगर corner है उसको पकड़ के आप अपने specific group को stretch कर सकते हैं. Shoulder भी stretch होगा, chest muscle भी stretch होगी, और both the sides में आप अपना pectoral. You can see this is a passive stretching जो coaches help कर सकते हैं, या बच्चे आपस में एक दूसरे की इस तरीके के stretches करा सकते हैं. So coordination, gymnastics is all about a skill game and it requires lot of balance and coordination. So जब भी हम balance और coordination की बात करते हैं, you can see this is a beautiful picture which is a symbol of great balance and coordination move in the air. And इसमें क्या करना होता है, हमें अपनी we need to select our right muscles at right time with proper intensity to achieve proper action. तो आप देख सकते हो जिमनास्ट हैज यूजेस हर ऑल द जॉइंट्स इन प्रॉपर रेंज ऑफ मोशन, फुल वेरी एक्सीलेंट फ्लेक्सिबिलिटी शी हैज मेंटेन, वेरी नाइस पोस्चर, वेरी एलिगेंट पोस्चर शी हैज मेंटेन, एंड दिस इज हाउ शी इज डूइंग द वेल कोऑर्डिनेटेड बैलेंस पोस्चर एक्सरसाइज. सो ये कैसे अचीव होगा, थ्रू रेगुलर प्रैक्टिस, थ्रू रेगुलर एक्सरसाइजेस, एक्टिवेटिंग योर मोटर रिस्पॉन्सेज, जो किससे आएगी, विद योर डीप सेंसेशन, विजन, मोटर सिस्टम, फ्लेक्सिबिलिटी, रेंज ऑफ मोशन, डेली प्रैक्टिस करेंगे. ये मैंने कुछ वॉबल बोर्ड्स दिखाए हैं, इसमें आप देखिए ये बैलेंसिंग कैसे कर सकते हैं, हाई नी कर सकते हैं, स्क्वाट्स कर सकते हैं, साइड लेग कर सकते हैं. तो एक वॉबल बोर्ड पे आप इस तरीके की ये सब बैलेंसिंग, अगर आप एक वॉबल बोर्ड ले लेते हैं तो उस पर ये सब इस तरीके की वॉबल बोर्ड एक्सरसाइजेस आप कर सकते हैं, जो बहुत हेल्प करेगा आपको बैलेंस करने में. तो यू कैन सी शी इज अ टेबल टेनिस प्लेयर, जो इवन आप भी कर सकते हो. आप छोटी छोटी बॉल्स नीचे रखोगे एंड यू विल ट्राई टू पिक देम फ्रॉम ऑल द डायरेक्शंस.
तो ये रैंडमली हमने बॉल रख दिया फ्लोर पे. नाउ शी इज अ 12 ईयर ओल्ड चाइल्ड एंड शी इज, यू कैन सी शी इज नॉट सो परफेक्ट. शी इज जस्ट ट्राइंग टू पिक अप द बॉल्स फ्रॉम द फ्लोर एंड नाउ शी इज, व्हाट शी इज डूइंग, शी इज टचिंग द सेम बॉल्स फ्रॉम द डिफरेंट प्लेसेस विद द विद हर फीट. तो ये एक्सरसाइज भी आप अपनी जिम्नास्टिक पोस्ट वर्कआउट में इन्वॉल्व कर सकते हो, जिससे आपके बच्चे का न्यूरोमस्कुलर कोऑर्डिनेशन बढ़ेगा, बैलेंस बढ़ेगा, फुटवर्क करेगा. इसमें बहुत ही अच्छा बच्चे का फुटवर्क भी हो रहा है. आप देख रहे हो बच्चे का फुटवर्क, देखो ये कैसे बैलेंस कर रही है, ये क्या कर रही है, फॉरवर्ड फॉरवर्ड जंप कर रही है. ये देखो, शी इज टेकिंग अ लीप फ्रॉम हर अनदर फुट, दूसरे फुट से प्रेशर लेके आगे जंप कर रही है, फॉरवर्ड कर रही है, फिर रिवर्स कर रही है. So why I'm showing all these exercises to you? Because these are very practical exercises, and you can make your child to do and practice all these. Plyometric. Plyometric क्या होता है? Plyometric is an exercise which gives you quick stretches to your muscle, and it leads lot of muscular contraction from the you can say eccentric mode of contraction to concentric. Right? जैसे कि ये jump है. इसमें क्या हुआ? पहले body lower हुई, फिर ऊपर जाके फिर हुई है. तो ये क्या हुआ आपका? Eccentric contraction, yani away from your body is eccentric and then lower down your body is concentric. So it is a very good mode. Plyometric helps in improving your speed, your balance, your agility, coordination and muscular power. So it is a mode. Plyometric exercises, we should do it in our practice trainings, so that like planks hai, squats hai, क्रंचेस हैं, ये सब हमें करने इसलिए जरूरी है क्योंकि इससे हमारे बच्चे का मस्कुलर एंड्योरेंस डेवलप होगा, उसकी जो पावर है वो इम्प्रूव होगी, स्टेमिना इम्प्रूव होगा, उसकी जो लेग्स की स्ट्रेंथ है या अपर बॉडी स्ट्रेंथ है वो बहुत ज्यादा इम्प्रूव होगी, कोर इम्प्रूव होगा. सो हेयर वी कंक्लूड दैट हाउ कैन इंजरी बी प्रिवेंटेड. सो वी हैव ऑलरेडी डिस्कस दैट हमें अपने हमेशा सेफ्टी गियर्स पे ध्यान देना है, चाहे हम कॉम्पिटिशन में हैं, चाहे ट्रेनिंग में है. Wrist guards, hand grips, footwears, ankles or elbow braces and pads, they are really important. Another thing, do not play through the pain. Agar, if you are hurted, suppose agar aapko chot lagi hai, toh please, you need to see a medical practitioner. You have to follow the instructions for the treatment, right? You have to make sure ki humare paas first aid available hai during all the competitions. And we ensure that all the apparatus are in good condition, floors, secure mats. So we need to learn that how we can prevent us from the injuries, right? We need to see the skill. Jab hame koi coach naya skill sikha raha hota hai, to we have to learn it in a very nice way, so that we should not do any wrong movements. Agar hum wrong movement usko, it's better ki pehle aap usko acche se learn kare, fir implement kare. Agar aap learn acche se nahi karenge to aap implement kaise karenge? Aur agar wrong implement hum karte hain, do practice se hi aap strong banenge. लेकिन अगर उसको ज्यादा आपने रॉन्ग बायोमैकेनिकल एरर्स में कर दिया एंड देन इट मे लीड्स टू सीवियर इंजरीज. सो वार्म अप करेंगे अपने मसल्स को विद लाइट एरोबिक एक्टिविटीज, विद लॉट ऑफ जंपिंग जैक्स, लॉट ऑफ डायनेमिक स्ट्रेचेस. आई टोल्ड यू डायनेमिक स्ट्रेचेस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज इट इज अ न्यूरोमस्कुलर एडेप्टेशन ऑल्सो विच गिव्स टू योर बॉडी, राइट? सो आपके नर्व्स को भी बहुत स्ट्रेंथन आउट करते हैं, बहुत अडेप्टेशन हमारी बॉडी में होती है, जिससे हमारी मसल, जॉइंट, कैप्सूल, दे ऑल गेट स्ट्रेंथन आउट. सो अपार्ट फ्रॉम दिस फिटनेस, व्हाट डू यू थिंक, स्पोर्ट्स साइकोलॉजी इज इक्वली इम्पॉर्टेंट? क्योंकि जो हमारे एथलीट्स हैं उनके अंदर जो फियर है, जो उनके अंदर एक डर होता है कि हम इस स्किल को कैसे करेंगे, इन ऑडियंस हम कैसे करेंगे, हाउ वी विल प्रिपेयर. तो एक साइकोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट होती है जो हमें मेंटली प्रिपेयर करती है फॉर कॉम्पिटिशन. मेंटल टफनेस लाइक फिजिकल कंडीशनिंग, इट इज ऑल्सो अचीव थ्रू अ सिस्टमिक एंड कंसिस्टेंट प्रैक्टिस ऑफ स्पेसिफिक स्किल. तो हमें अपनी फोकस ट्रेनिंग करनी चाहिए, स्ट्रैटेजीज अपनानी चाहिए, अपने जो रॉन्ग मेथड्स हम कर रहे हैं अगर कुछ, तो उसको एक डायरी बना के लिखना चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं, क्या गलतियां करते हैं, फिर अपने कोच से हमें हेल्प लेनी चाहिए. इट इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ योर फिटनेस. So mental training is important. If you train, your brain gets fitter. It is just a natural reaction to your brain. No learning involved. More you are focused, your focus will be improved. So at last, I would like to say thanks to all. Winners always train and losers complain. So thank you so much.
आप मुझे मेरे ईमेल पे अपनी क्वेरीज लिख सकते हैं, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरे यूट्यूब पे विद द नेम फिजियोल्यूशन, जिसमें मैं अपनी वीडियोस इंजरीज जो होती हैं या मस्कुलर स्ट्रेंथनिंग की वीडियोस डालती रहती हूँ. तो थैंक यू सो मच. थैंक यू सर.